أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. محترم بھائیو دوستو بزرگو، ابھی جو سورت ہمارے سامنے تلاوت کی گئی اس کا نام سورہ ماعون ہے، کیونکہ اس کی جو آخری آیت ہے وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، اس میں الماعون کا لفظ آتا ہے، اس لیے اس سورت کا نام سورہ الماعون ہے. یہ سورت کل 7 آیتوں پر مشتمل ہے، اس میں 7 آیتیں ہیں. پھر اس کے متعلق کہ یہ سورت مدنی ہے یا مکی ہے، اس سلسلے میں اکثر جمہور مفسرین اور علماء کی رائے یہ ہے کہ یہ سورت مکی ہے، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ ہجرت کر جانے سے پہلے نازل ہوئی ہے. اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کی ایک روایت میں ہے کہ یہ سورت مدنی ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ ہجرت کر جانے کے بعد نازل ہوئی. اور بعض اہل علم کی رائے یہ ہے کہ اس سورت کا کچھ حصہ مکے میں اترا ہے اور کچھ حصہ مدینے میں اترا ہے. اور غور کریں تو یہ رائے اس لیے صحیح معلوم ہوتی ہے کہ اس سورت میں شروع کی آیتوں میں مکہ کے مشرکین اور کافروں کی عادتوں کا اللہ نے ذکر کیا ہے، اور اس سورت کی اخیر کی آیتوں میں مدینے کے منافقین کا ذکر ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں تھے تو منافقین کا وہاں کوئی وجود نہیں تھا، منافقین کی جماعت پیدا ہوئی ہے مدینے میں. اس زمانے میں کل 3 جماعتیں تھیں، یا تو کافر ہوتے تھے پکے، یا پکے مسلمان ہوتے تھے، یا پھر ظاہر میں تو اسلام کا دعویٰ کرتے تھے لیکن اندر سے جو ہے وہ مسلمان نہیں ہوتے تھے، ایسے لوگوں کو منافق کہا جاتا تھا. تو ان حضرات کا کہنا یہ ہے کہ اس سورت کا آدھا حصہ، ابتدائی شروع والا حصہ، یہ مکے میں نازل ہوا تھا، اور جو آخری حصہ ہے وہ مدینے میں نازل ہوا تھا. شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، ہمارے ہندوستان کے ایک بہت بڑے عالم اور مفسر گزرے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اس سورت کا جو شروع کا حصہ جس میں مکے کے مشرکین کی عادت، بری عادتوں کا اللہ نے تذکرہ فرمایا ہے، اس کا شان نزول، یعنی یہ سورت کیوں اللہ نے اتاری، یہ آیتیں کیوں اتاری، اس کا شان نزول بیان فرماتے ہیں کہ مکے میں ابو جہل کی عادت تھی کہ وہ جب کسی گھرانے میں کسی آدمی کا انتقال ہو جاتا، مر جاتا، تو ابو جہل وہاں جاتا اور وہاں دیکھتا کہ اس آدمی کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور وہ آدمی بہت مال چھوڑ کر مرا ہے. تو اس آدمی کے رشتہ داروں سے یہ بات کہتا تھا کہ تم یہ سارا مال مجھ کو دے دو، اور جو یہ یتیم بچے ہیں ان یتیم بچوں کی میں کفالت کروں گا، ان کی میں پرورش کروں گا، اور یہ سارا مال ان پر خرچ کروں گا، جب بڑے ہو جائیں گے تو پھر انہی کو دے دوں گا. اس طرح بہلا پھسلا کر یتیموں کو لیتا تھا، ان کا مال ہڑپ کر جاتا تھا، کھا جاتا تھا، قبضہ کر دیتا تھا، اور پھر یتیموں کو ایسے ہی بے یار و مددگار، ایسے ہی بے آسرا چھوڑ دیتا تھا. ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت مل جانے کے بعد کا قصہ ہے. ایک ایسا ہی یتیم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابو جہل کی شکایت لے کر آیا، اور اس نے یہ سارا قصہ سنایا کہ میرے ساتھ یوں ہوا یہ ہوا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حالانکہ خود مکے میں مظلوم تھے
और लोगों का जुल्म दीन फैलाने और दावत देने की पादाश में और उसकी वजह से लोगों का जुल्म बर्दाश्त करते थे। लेकिन जब इस तरह का कोई मामला आ जाता था कि समाज में कोई किसी को बिला वजह दबा रहा है, यानी दावत की बुनियाद पर नहीं, अपने निजी मफाद, जाती दुश्मनी की वजह से, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत मिलने से पहले ही आदत थी कि आप हमेशा मजलूमों की हिमायत में खड़े होते थे। तो इस मौके से आप उस यतीम बच्ची को साथ लेकर गए और अबू जहल के पास पहुंचकर आपने अबू जहल को डराया, उसको ये कहा कि, और उसको ताने दिए, उसको समझाया, उसको धमकाया और यूं फरमाया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तू कयामत से नहीं डरता, अगर तू यतीमों के साथ इस किस्म का सलूक करेगा तो कल को कयामत में तुझे जवाब देना पड़ेगा इन सब चीजों का, अल्लाह के यहाँ अजाब होगा। तो अबू जहल ने इसके जवाब में यूं कहा कि मैं कयामत वयामत नहीं जानता हूं, ये कयामत क्या चीज है। इससे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को बहुत ठेस पहुंची उसके इस जवाब से। आप तो इंसानियत की बुनियाद पर मजलूम की हिमायत में आए थे, तो इस जवाब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को बहुत ठेस पहुंची, बहुत चोट लगी और आप खामोश होकर वापस आ गए। उसके बाद ये आयतें नाजिल हुई। इसीलिए इस सूरत की पहली आयत में यह है, अरअयतल्लज़ी युकद्दिबु बिद्दीन, क्या आपने देखा उस शख्स को जो जजा और सजा के दिन यानी कयामत के दिन का इनकार करता है, कयामत के दिन को झुठलाता है। ये युकद्दिबु बिद्दीन, इससे पहले भी सूरह फातिहा की जब जब सूरह फातिहा का दर्स था उसमें बताया था मालिक यौमिद्दीन, हम लोग कहते हैं रोजे जजा का मालिक, बदले के दिन का मालिक। तो दीन, ये जो युकद्दिबु बिद्दीन है इसका मतलब है जिन्होंने नेक अमल किए थे उनके नेक अमल का अज्र अल्लाह ताला उस दिन देंगे, और जिन्होंने बुरे अमल किए थे उनके नए उनके बुरे अमल की उनको सजा मिलेगी। तो जजा और सजा का दिन। तो अल्लाह ताला ने इस आयत में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके फरमाया कि आपने देखा उस शख्स को जिस जो कयामत को और जजा और सजा के दिन को झुठलाता है। तो इसीलिए इस पहली आयत में यहीं से बात शुरू फरमाई। और बाज़े मुफस्सिरीन ने लिखा है कि ये सिर्फ अबू जहल की आदत नहीं थी, और भी नाम लिखे, आस बिन वाइल, अबू सुफियान, वलीद बिन मुगैरा, इन सब की मुश्तरक आदत ये थी कि अपने मक्के के मुआशरे में किसी कमजोर फैमिली का, मजबूत हो तो फिर कोई हाथ डालने से डरता है, लेकिन किसी कमजोर फैमिली का, कमजोर खानदान और कबीले का कोई फर्द मर जाता तो उसका सारा माल बहला फुसला कर हथिया लेते और फिर उनके बच्चों को, नाबालिग बच्चों को कफालत के नाम पे और परवरिश के नाम पे, देखरेख के नाम पे अपने पास रखते थे और कुछ जमाने के बाद उनको ऐसे ही बेयारों मददगार छोड़ देते थे। तो मक्के के इन सब बड़े बड़े सरदारों की इस बुरी आदत का अल्लाह ताला ने इस आयत में तस्किरा किया और फरमाया कि ये लोग कयामत के दिन से नहीं डरते हैं, कयामत के दिन को झुठलाते हैं। और उलमा लिखते हैं कि सच्ची बात यह है कि जो आदमी कयामत के दिन को नहीं मानता या मानता है लेकिन जैसा कयामत के दिन अल्लाह के सामने हिसाब किताब और पेशी का डर होना चाहिए उसके दिल में, वैसा नहीं है, ईमान मजबूत नहीं है, तो फिर ऐसा आदमी हुकूक की अदायगी की फिक्र नहीं कर सकता है। जो शौहर अपने अल्लाह से नहीं डरता है वो बीवी के हुकूक की अदा करने में अल्लाह से क्यों डरेगा। जो नमाजें छोड़ता है वो अपने माँ बाप के हुकूक की अदायगी की फिक्र क्यों करेगा, उसे तो यही नहीं पड़ी है कि मुझे अल्लाह ताला कयामत के दिन नमाज के बारे में पूछेंगे, तो वो उसको फिर हुकूक की अदायगी का भी ख्याल नहीं रहता है। जो रोजे नहीं रखता, जकात नहीं देता, शरीयत सुन्नत के मुताबिक अपनी जिंदगी नहीं गुजारता, अल्लाह रसूल और आखिरत पर जैसा ईमान और यकीन रखना चाहिए नहीं रखता, वो फिर पड़ोसी के हुकूक का भी ख्याल नहीं रखता। उसके जी में आता है कि कौन पूछेगा, उसे याद ही नहीं रहता है कि हमें एक दिन अल्लाह के यहाँ हाजिर होना है, अल्लाह के यहाँ इन सब चीजों का जवाब देना है। तो बुनियादी इस आयत से हमें ये सबक मिलता है कि हमें अपना ईमान और अपना यकीन अल्लाह पर, रसूल पर, अल्लाह की किताब पर और फरिश्तों पर और आखिरत के दिन पर, और आखिरत के दिन अल्लाह के सामने हिसाब किताब और पेशी पर अपना यकीन मजबूत करना चाहिए। आदमी का जितना यकीन मजबूत होगा ये यकीन मजबूत उसे हुकूक की अदायगी की फिक्र दिलाएगा, फिर पाई पाई का भी वो हिसाब रखेगा और हर एक के हुकूक की अदायगी की फिक्र करेगा। हमारी जमात में कहते हैं कि बढ़ता हुआ ईमान आदमी को अमाल पर खड़ा करता है, तो यही बढ़ता हुआ ईमान आदमी को हुकूक की अदायगी की फिक्र दिलाता है।
बस ये है कि वो ईमान बढ़ता रहना चाहिए। जितना ईमान बढ़ेगा, इब्तिदा में इबादत पर आएगा, फिर इबादत से मामलात पर जाएगा, मामलात से मुआशरत पर जाएगा, तो बढ़ता हुआ ईमान जिंदगी के सारे शोबों में उसको पानी पिलाएगा, और उसके जिंदगी के दीन के जितने शोबे हैं, अखलाक, ईमानियात, मुआशरत, इन सब का जो है वो पानी पहुंचकर ये सब उसके दीन के एतबार से मजबूत होंगे। तो पहली आयत ये थी कि अरअयत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या आपने देखा उस शख्स को जो कयामत के दिन को झुठलाता है। और वैसे भी कयामत का दिन होना क्यों जरूरी है, उसकी अकली यानी अकली एतबार से उसकी दलील ये है कि जाहिर है दुनिया में दो आदमी जिंदगी गुजार रहे हैं। एक आदमी बहुत मौज मस्ती के साथ जिंदगी गुजारता है, बहुत बुराइयां करता है, गुनाहों में मुबतला है, सारी रुसूमात करता है, कमजोरों पे जुल्म ढाता है, गरीबों का माल हत्या लेता है, मजदूरों को सही उजरत नहीं देता, झूठ बोलता है, सूद खाता है, लेकिन हम देखते हैं कि उसकी जिंदगी बजाई बहुत अच्छी जा रही है, उसको कोई परेशानी नहीं है, ऐशो इशरत में रह रहा है। अल्लाह ने जिंदगी गुजारने के सारे असबाब और सारे मौज मजे की सारी चीजें उसके पास मौजूद है, गाड़ियां, बंगला, एसी, सब कुछ उसके पास, किसी चीज की कोई तकलीफ नहीं। और उसी के बरखिलाफ एक आदमी को देखते हैं, 5 वक्त का पाबंद, तहज्जुद पढ़ने वाला, पहली सफ में नमाज पढ़ने वाला, रोजा रखने वाला, अपने पास न होते हुए अपने गरीब भाई की मदद करने वाला, अपने बीवी बच्चों और अपने पड़ोसियों के हकूक को अदा करने वाला, लेकिन उसकी जिंदगी देखते हैं बहुत मशक्कतों वाली है। खेतों में जाके काम करना पड़ता है, थोड़े से पैसे आते हैं, बच्चे बीमार हो जाते हैं, कभी बीवी बीमार हो जाती है, कभी खुद आदमी बीमार हो जाता है। तो अगर बज़ाहिर जब एक अल्लाह का फरमाबरदार बंदा है और एक नाफरमान बंदा है, और नाफरमान बंदे को कोई परेशानी नहीं है और फरमाबरदार बंदा परेशानी में मुब्तला है, तो क्या ये दोनों बराबर हो जाएंगे? यानी ये मर कर जो है वो मिट्टी अगर हो जाते हैं, तो फिर इसको इसके बुरे अमाल की क्या सजा होगी, और इसको इसके इतनी मशक्कत के साथ नेक अमाल पर जमे रहने का क्या बदला और क्या सवाब मिला? तो अकल भी ये कहती है कि नहीं, कुछ होना चाहिए मरने के बाद इनका हिसाब किताब। एक दिन ऐसा होना चाहिए जब आदमी के यहाँ, जब उस दिन आदमी की सिफारिश नहीं चलेगी, पैसा रिश्वत नहीं चलेगी, और अल्लाह के सामने सब चीजों का उसे एक एक घड़ी का और एक एक पाई का हिसाब देना पड़ेगा। तो ये अकल भी ये कहती है, इसीलिए अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया, अफमन का न मुमिनन का मन का नफा से खाला यस्तवून, कि क्या वो जो ईमान पर जिंदगी गुजारता है और वो जो फिस्को फुजूर और गुनाहों वाली जिंदगी गुजारता है, वो दोनों बराबर हो सकते हैं? अल्लाह ने खुद जवाब दिया, ला यस्तवून, कि ये दोनों कभी बराबर नहीं हो सकते। तो कयामत का दिन इसलिए है ताकि अच्छों और बुरों को अलग अलग कर दिया जाए। उस दिन अल्लाह ताला हश्र के मैदान में जब सब लोग जमा होंगे, कुरान करीम की एक आयत अल्लाह की तरफ से आवाज दी जाएगी, वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून। अभी तो सूद खाने वाला भी पहली सफ में है, और सूद से बचकर रूखी सूखी खाकर, चटनी खाकर, पहली नमाज पढ़ने वाला, जिंदगी गुजारने वाला भी पहली सफ में है, फिल्में देखने वाला भी नमाज में साथ में खड़ा होता है, सबके साथ चलता फिरता है, और इबादत के साथ जिंदगी गुजारने वाला भी इसी तरह चलता है। तो गुनहगारों और अल्लाह के फरमा बरदार बंदों में इस दुनिया में कोई तमीज नहीं है, सब साथ में रहते मिलते, लेकिन उस दिन तमीज हो जाएगी। उस दिन अल्लाह के यहाँ से ऐलान होगा, वमताजुल मुजरिमून, कि आज ये मुजरिमों तुम सब जुदा जुदा हो जाओ। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के मुतालिक आता है कि जब ये आयत पढ़ते थे तो इतना रोते थे, इतना रोते थे कि बेहोश हो जाते, बाज मरतबा सारी सारी रात इस एक आयत के पढ़ते हुए गुजार देते थे। इसलिए कि बाहर लोगों को नहीं मालूम पड़ता कि आदमी ने क्या गुनाह किया, अपनी खलबत में तन्हाई में बहुत कुछ कर जाता है, लेकिन उस दिन किसी की तन्हाई नहीं रहेगी। यौमतुबिलसराइर, उस दिन अल्लाह के सामने सारे भेद खुल दिए जाएंगे। तो इसलिए अपने आप को जिंदगी के हर मोड़ में ये तसव्वुर रखना, अपने दिलो दिमाग में इस इस्तेहजार को बिठाना और ईमान और यकीन को बढ़ाना कि मुझे एक अल्लाह के सामने एक दिन अपनी सारी जिंदगी का जवाब देना है। अरायत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फदालिक अल्लज़ी यदुउल यतीम, यही है वो जो यतीमों को धक्के देता है, यानी इसी अबू जहल के बारे में, कि यही है वो जो यतीमों को, चूंकि वो यतीमों का माल हड़पता था, फिर उनको जो है वो धक्के, वो अपना माल मांगने आते थे तो उनको बेयारो मददगार छोड़ देता। और जैसे मैंने बताया कि ये बात सिर्फ अबू जहल में नहीं थी, मक्के में आम ये बुराई फैली हुई थी, खासकर सरदारों में, जो ताकत वाले थे वो कमजोरों पर जुल्म ढाते थे, उनका माल हड़प लेते थे, बल्कि उनके यहाँ तो मशहूर जुमला था
कि अगर कोई बड़ा मर जाता है और खानदान के बच्चे छोटे हैं, तो इन छोटे बच्चों में भी वही आदमी उस मरे हुए के माल का हकदार होगा जो बड़ा होगा। तो बेटों में जो बड़ा होगा उसके बारे में वो कहते थे, जो घोड़े पर सवार हो, नेजा हाथ में ले, तलवार हाथ में ले और दुश्मन की फौज में घुस सकता है, वो अब्बू के छोड़े हुए माल का हकदार है, बाकी छोटे बच्चों को घुस नहीं मिलेगा। हमारे मुआशरे में भी, वो तो मक्के का मुआशरा था, हमारे मुआशरे में भी मीरास की तकसीम के सिलसिले में जैसी बेदारी और जैसी जागरूकता होनी चाहिए, जैसी हमें फिक्र करनी चाहिए, वैसी नहीं है। बहुत सी मर्तबा जब आदमी मर जाता है और कोई अड़ोस पड़ोस का आदमी आकर या कोई फिक्रमंद समाज का आदमी आकर याद दिलाता है कि जरा सा आप मीरास तकसीम कर दो, तो लोग कहते हैं, अरे रे, अभी तो कफन भी मैला नहीं हुआ और अभी तो कल तो मरा है, अभी तो कल तो इंतकाल हुआ है, और अभी अभी इतनी जल्दी माल माल क्या करते हो? हम लोग सब आपस में मिलजुल कर रहने वाले लोग हैं, हमारे दरमियान कोई झगड़ा वगड़ा नहीं है, हम अपना अंदर का फैमिली मैटर है, हमारा अपना पटा लेंगे। फिर पता चलता है 4 साल के बाद कि उसी फैमिली में उसी पैसों और माल के लिए झगड़ा है। इसीलिए शरीयत का हुक्म है कि जैसे ही आदमी का इंतकाल हो जाए, मीरास की तकसीम में देर नहीं करनी चाहिए, खासकर उस वक्त जबकि जो विरासत का हक पाने वाले हैं उसमें कोई नाबालिग हो, क्योंकि नाबालिग का माल आप उसकी इजाजत, बल्कि वो इजाजत दे तो भी नाबालिग के माल को खा नहीं सकते हैं, और यतीम के माल को खाना और हड़पना तो और ज्यादा बुरा है। अल्लाह ताला ने अपने कलाम पाक में फरमाया, इन्नल्लज़ीना याकुलून अमवाल अल्यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा, कि जो लोग जुल्म, जबरदस्ती, जोर और ताकत के बलबूते पर यतीमों का माल हड़प करके खा जाते हैं, वो यतीमों का माल नहीं खा रहे, वो अपने पेट में जहन्नम के लुकमे भर रहे हैं। और अल्लाह ने आगे फरमाया, वसयसलून सईरा, के अनकरीब ये लोग जहन्नम की आग में जलकर राख होंगे। तो अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया, और भी बहुत से मौके पर अल्लाह ताला ने कुरान पाक में यतीमों के माल के सिलसिले में मोहतात रहने की ताकीद की है, बल्कि यहां तक मोहतात रहे, इसलिए कि किसी भी यतीम का माल आप खा नहीं सकते हैं, खासकर जब वो नाबालिग, यतीम तो नाबालिग ही होता है, तो उसके माल को हाथ में उसकी अहम जरूरतों के सिवा इस माल को आप कहीं खर्च, आप इसको इन्वेस्टमेंट भी नहीं कर सकते हैं कि कहीं हम कारोबार में लगाए, बड़ा होगा तो हम दे देगा, उसकी भी इजाजत उलमा नहीं देते हैं, उसकी अहम जरूरतों में खर्च करने के लिए सिर्फ उलमा की तरफ से इजाजत है, इस्लाम की तरफ से इजाजत है। तो ये जो यतीम बच्चा है इसके सिलसिले में बहुत ज्यादा, जब ये आयत उतरी, इन्नल्लज़ीना याकुलून अमवाल अल्यतामा, के यतीमों का माल के सिलसिले में बहुत ज्यादा एहतियात करने की जरूरत है, तो सहाबा इतना डरे, इतना डरे, इतना डरे कि जिन लोगों के घरों में यतीम बच्चे थे उनके वहां जंगे चलती रहती थी, यतीम उनके वहां होते रहते थे, तो जिन लोगों के घरों में यतीम बच्चे परवरिश पा रहे थे, इतना डरे कि उनका सारा, उनका सब सब चीजें उनके अलग कर, यहां तक कि उनका चूल्हा अलग कर दिया। घर में दो खाने बनते थे, एक घर वालों का और एक यतीम का। इतना ज्यादा जब वो मोहतात हो गए, तो फिर अल्लाह ने दूसरी आयत उतारी और फरमाया, वइन तुखालितुहुम फइख्वानुकुम, के अगर जॉइंट फैमिली में रहते हैं और अलग पकाने में यतीम के माल का ज्यादा खर्च होता है, जाहिर है अलग पकाने में ज्यादा खर्च होगा, तो फिर अल्लाह ने फरमाया कि फिर वो तुम्हारे भाई है, दीनी भाई है, साथ में रहते हो तो कोई बात नहीं, लेकिन इतना याद रखना नियत के खोट को अल्लाह जानता है, वल्लाहु यालमुल मुफसिद मिनल मुस्लिह, कौन यतीम के साथ अच्छा सलूक करता है अल्लाह उसको भी जानता है, और किसकी नियत में पत्थर है, किसकी नियत में खोट है, अल्लाह उसको भी जानता है। अहादीस में यतीम की परवरिश के बारे में और उसके साथ अच्छे सलूक के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा मुतवज्जह फरमाया। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बेहतर घर इस दुनिया में वो है जिसमें कोई यतीम परवरिश पाए और उसके साथ अच्छा सलूक होता हो, और सबसे बुरा घर इस दुनिया में वो है जिसमें कोई यतीम परवरिश पाता हो और उसको ताने दिए जाते हो, उसके साथ बुरा सलूक किया जाता हो। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अना वकाफिरुल यतीम कहातैन, कि मैं और यतीम की परवरिश करने वाला कल कयामत के दिन ऐसे होंगे, आपने उंगली की तरफ इशारा फरमाया कि ये दो उंगली जैसे आजू बाजू में है, अड़ोस पड़ोस में है, कल कयामत के दिन जन्नत में वो शख्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस में रहने की सआदत हासिल करेगा जो इस दुनिया में यतीम के सर पर हाथ रखेगा, उसकी परवरिश करेगा। एक आदमी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए
और कहने लगे कि अल्लाह के रसूल, मेरा दिल बहुत सख्त है, मैं कोई भी मंजर देखूं, किसी के साथ जुल्म देखूं, मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता, मैं अपने दिल की नरमी का कुछ इलाज चाहता हूँ, कैसे मैं अपने दिल को नरम करूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यतीम के सर पर हाथ फेरा करो और मिस्किनों और गरीबों को खाना खिलाया करो, इससे तुम्हारा दिल नरम हो जाएगा। और वो हदीस तो सबने सुन रखी है, माशरे में मारूफ भी है कि यतीम के सर पर अल्लाह की रजा और खुशनीदी के लिए जो आदमी हाथ रखता है, उसके सर के जितने बाल हैं उतने उतने गुनाहों की बकदर उस आदमी की मगफिरत हो जाती है। तो यतीम की परवरिश के सिलसिले में और उसके साथ अच्छा सलूक करने के सिलसिले में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बहुत, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस पाक में बहुत अहतमाम के साथ मुतवज्जे फरमाया। हम वैसे तो यतीमों का माल नहीं खाते हैं आमतौर से, कोई हमारे मुआशरे में ऐसी हिम्मत नहीं करता, लेकिन मीरास की तकसीम में जो गड़बड़ हो जाती है उसमें जाने अनजाने में हम यतीमों का माल खाने वाले बन जाते हैं। इसी तरह बच्चों के हदायत, जो हमारे अपने जाती बच्चे हैं, हमारी सगी औलाद है, उनके मुतालिक भी उलमा ने लिखा है, आमतौर से उनके जो गिफ्ट और तोहफे और हदिया आते हैं वो उनके नाम से आते हैं, माँ बाप के लिए नहीं आते हैं, बच्चों के लिए आते हैं, तो वो बच्चों ही पर खर्च होंगे। बहुत सी मरतबा घर की खवातीन अपना समझ कर अपनी जरूरतों पर उन पैसों को या उन हदाया को खर्च कर देती है, वो बच्चों पर खर्च होंगे। बल्कि उलमा ने तो यहां तक लिखा है कि अगर छोटे बच्चे के लिए आपने कोई लिबास सिलवाया और उसको हदिया कर दिया, अब वो बड़ा हो गया, वो उसको सूट नहीं कर रहा है, उसको हो नहीं रहा है, उससे छोटा भाई है उसको भी आप नहीं पहना सकते हैं क्योंकि वो उसका है, और उसकी कोई चीज वो इजाजत दे तो भी उसकी इजाजत मोतबर नहीं है क्योंकि वो नाबालिग है, नाबालिग की इजाजत का एतबार नहीं है, तो वो इजाजत दे तो भी उसका एतबार नहीं, तो वो दे नहीं सकते। अब इसका रास्ता क्या है? चूंकि ये तो बड़ा मसला है, घरों में आमतौर से होता रहता है, इसकी चीज उसको पहनाई, इसकी टोपी उसको, तो टोपी नहीं लिबास वगैरह, चूंकि वो टोपी धोखा देने के मामले में होता है कि एक की टोपी दूसरे को पहने, तो ये आप, तो इसलिए उलमा कहते हैं कि बच्चों को कोई भी चीज दो ना तो उसमें मिल्कियत की नीयत मत करो कि मैं इसको मालिक बनाता हूं, मिल्कियत अपनी रखो, हम पहनने के लिए अपने बच्चे को दे रहे हैं, तो फिर आप जब भी दूसरे को पहनाना चाहें, आप किसी फकीर को देना चाहें, पुराने होने के बाद उसका कोई और इस्तेमाल करना चाहें, तो सारे दरवाजे खुले हुए हैं। आपने एक मर्तबा उसको मालिक बना लिया, मिल्कियत की नीयत कर ली, तो फिर हम उसमें तसरुफ नहीं कर सकते हैं, तो इस मामले में भी बहुत ज्यादा एहतियात की जरूरत है। फज़ालिक अल्लज़ी यदुल यतीम, दो आदतें बताई, एक तो कयामत के दिन कुछ उठलाते हैं और दूसरा यतीमों को धक्के देते हैं, उनका माल हड़प कर जाते हैं। तीसरी आदत मक्के के मुशरिकीन की थी, वला यखुद्दु अला तआमिल मिस्कीन, वो मिस्कीनों को खाना खिलाने पर उभारते नहीं है, तरगीब नहीं देते हैं, खुद तो नहीं खिलाते हैं लेकिन दूसरे से भी नहीं कहते कि गरीबों को खाना खिलाओ, यानी खुद खिलाना भी तो बड़ी इबादत है, लेकिन अगर आदमी खुद नहीं खिला सकता तो कम से कम दूसरे अहले खैर को तैयार करे कि भाई तुम मिस्कीनों को खाना खिलाओ। तो ये इनकी आदत थी कि ये गरीबों और मिस्कीनों को खाना खिलाने की बहुत हौसला अफजाई नहीं करते थे, हालांकि गरीबों को खाना खिलाना बहुत बड़ा सवाब है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया, खियारुकुम मन अतअमत ताम, के तुम में सबसे बेहतर वो है जो खाना खिलाए। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी कल कयामत के दिन, अल्लाह ताला ने जन्नत में एक ऐसी जन्नत बना रखी है जिसमें अंदर की चीजें भी बाहर से नजर आती है, जैसे हम शॉपिंग मॉल में और इधर उधर देखते हैं ना, यानी पूरा पूरी कांच की जन्नत अल्लाह ने बना रखी है, अंदर की सारी चीजें बाहर से नजर आएगी। साहबा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल जन्नत का यह महल किसको मिलेगा, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके से औसाफ बयान फरमाए कि जिसमें ये हो ये हो ये हो, चार या पांच चीजें बयान फरमाई, उसमें ये भी फरमाई जो गरीबों को खाना खिलाता है। और कल कयामत के दिन हदीस में आता है कि जो आदमी किसी दंगे को कपड़ा पहनाएगा, अल्लाह ताला उसको जन्नत का सबसे लिबास पहनाएंगे, जो किसी भूखे को खाना खिलाएगा, अल्लाह ताला उसको जन्नत के फल खिलाएंगे, और जो किसी प्यासे को पानी पिलाएगा, अल्लाह ताला उसको जन्नत में हौज़े कौसर का और जन्नत का आबे तस्नीम का पानी पिलाएंगे। तो ये इस पर भी जो है वो, ये इसलिए जिक्र किया गया है ना कि ये मुशरिकीन की आदतें हैं, ये किसी मुसलमान में नहीं हो सकती है, यतीमों को हड़प करना और गरीबों को न खिलाना, ये या कोई खिला रहा है तो उसके हौसला अफजाई न करना, इसलिए मोमिनीन के सामने ये जिक्र किया जाता है ताकि मोमिन भाई, ईमान वाले भाई इन सब चीजों से बचकर जो अच्छी चीजें हैं, यतीमों की परवरिश करना, उनके सर पर हाथ रखना, उनके साथ अच्छा सलूक करना, गरीबों को खाना खिलाना, नंगों को कपड़ा पहनाना, प्यासों को पानी पिलाना, ये सब करे,
एक हदीस कुदसी यानी जो अल्लाह फरमाते हैं, एक हदीस कुदसी में है कि अल्लाह कल कयामत के दिन अपने बंदे से इरशाद फरमाएंगे कि मेरे बंदे मैं भूखा था, तूने मुझको खाना नहीं खिलाया। तो बंदा कहेगा कि अल्लाह आप तो खाने पीने से पाक है, मैं आपको कैसे खिलाता। कहा नहीं, फुलाने बंदा तेरे मोहल्ले में भूखा था, वो तेरे पास आया था, तूने उसको भगा दिया था, अगर तू उसको खिलाता तो मुझे यानी मेरी रहमत को वहां पाता। फिर अल्लाह फरमाएंगे कि मैं प्यासा तो तूने पानी नहीं पिलाया, आप तो पीने से पाक है। फिर अल्लाह कहते फुलाना आदमी तेरे पास आया था जिसने तुझसे पानी मांगा था, तूने नहीं दिया था, अगर तू उस प्यासे को पानी पिलाता तो मुझे वहां पाता। फिर मुझे तूने कपड़े नहीं पहना है, अल्लाह आप तो कपड़े पहनने से पाक है। कि नहीं, दुनिया में फुलाना नंगा आदमी तेरे पास आया था और कपड़ों की तुझसे भीख मांगी थी, तूने होते हुए नहीं दिया था, अगर तू उसको देता तो मुझे वहां पाता। तो गर्ज ये एक है, इस आयत से ये मालूम हुआ कि गरीबों को जितना आदमी अपनी वसात में अपनी जितना कर सकता है उतना, बल्कि बेहतर तो ये कि अपना पेट काट कर करे, साहबा यही करते थे, लेकिन अगर ये नहीं कर सकता तो कम से कम जितना मुमकिन है। घरों में बहुत सा खाना वेस्ट जाता है, बेकार जाता है, होटल में जाते हैं बहुत सारा खाना ऐसे ही पड़ा हुआ छोड़ देते हैं, क्यों नहीं ये फिक्र होती कि इसको पैक करवा कर हम घर जा रहे तो रास्ते में किसी को दे देंगे। हमारे उस्ताद हैं, आप सब ने उनका नाम सुना है, मुफ्ती महमूद साहब बारडोली दामत बरकातहू, उनको बहुत एहतिमाम से मैंने देखा है, वो हमेशा कहीं भी जाएं खाना जाए नहीं होने देते हैं। वो कहीं भी जाएं होटल वगैरह में, सफर में कहीं इत्तेफाक पड़ जाए, आमतौर से जाते नहीं लेकिन इत्तेफाक पड़ जाए तो आधी रोटी भी बची हो तो उसको पैक करवाते हैं, क्योंकि हर लुकमे पर किसी का नाम लिखा हुआ है, ये किसी न किसी के पेट में। हम ये सोचते हैं कि कौन मगजमारी करे, कौन ढूंढेगा, कौन, कल कयामत में यही ढूंढा हुआ काम आएगा, कल को यही हमारी प्यास के बुझाने और हमारे भूख के मिटाने का सबब बनेगा। इसलिए इसका बहुत ज्यादा एहतमाम करना चाहिए। ये तीन आयतें तो मक्के के मुशरिकीन और काफिरों के बारे में थी, आगे की चार आयतें मदीने के मुनाफिकीन के बारे में है, इसके बारे में भी हमें ये कोशिश करना चाहिए कि ये चीजें हमारे अंदर ना आए। आगे अल्लाह फरमाते हैं फवैलुल मुसल्लीन, बस हलाकत है, वैल का तर्जमा हलाकत है और बाज मुफस्सिरीन ने किया है वैलुन का मतलब जहन्नम है, बस जहन्नम है उन नमाज पढ़ने वालों के लिए, नमाज पढ़ने वालों के लिए जहन्नम, बस जहन्नम, क्योंकि वो मुनाफिक थे, दिल में ईमान नहीं था, तो बस जहन्नम है उन नमाज पढ़ने वालों के लिए, अल्लज़ीन हुम अन सलातिहिम साहून, जो अपनी नमाज के सिलसिले में गफलत बरतते हैं। अब नमाज से गफलत का क्या मतलब, उलमा फरमाते हैं कि इसमें नमाज से गफलत की सारी सूरतें आ गई, जैसे एक आदमी नमाज ही नहीं पढ़ता वो भी इसमें आ गया, एक पढ़ता है लेकिन आगे पीछे कर देता है, जमात के साथ नहीं पढ़ता, तकबीर उला का अहतमाम नहीं करता, वो भी इसमें आ गया, एक पढ़ता है तकबीर उला के साथ पढ़ता है लेकिन सुनन और आदाब की रियायत नहीं करता, ऐसे ही पढ़ लेता है तो वो भी इसमें आ गया, एक आदमी पढ़ता है लेकिन जब लोग देखें तो पढ़ता है, जब तन्हाई में हो अपने घर में हो कोई देखने वाला ना हो तो नहीं पढ़ता है। बहुत से बच्चे होते हैं, अब्बू होते हैं तो पढ़ते हैं, अब्बू जमात में जाते हैं या कहीं सफर पर गए तो सारी नमाजें गुल हो जाती है, तो वो भी इसमें आ गया। मुनाफिकीन के बारे में लिखा हुआ है किताबों में कि जब उनको खतरा होता था कि कोई देख रहा है तो पढ़ते थे, न देखे तो नहीं पढ़ते थे, बल्कि अगर ये जज्बा है आदमी का कि कोई देखे तो बहुत अच्छे से पढ़ता है और कोई नहीं देखे तो ऐसे ही मुर्गे की तरह ठोंक मार कर चला जाता है, फटाफट फटाफट, एहतिमाम नहीं करता, वो भी इसमें आ गया। तो नमाज से गफलत की जितनी सूरतें हैं वो सब इसमें आ गई और ये सब मुनाफिकीन में पाई जाती थी। आगे अल्लाह फरमाते हैं अल्लज़ीना हुम युराऊन, कि वो लोग जो दिखलावा करते हैं, यानी एक तो नमाज में दिखलावा, उसके अलावा भी सारी चीजों में दिखलावा, रियाकारी, किसी को दिखाने और खुश करने के लिए कोई काम करना किसी के लिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया कि कल कयामत के दिन अल्लाह ताला ऐलान फरमाएंगे कि रियाकारी करने वाले, दिखलावा करने वाले आवे और जिस जिस के लिए जो काम किया था उससे अपना बदला ले ले। अल्लाह के लिए तो किया नहीं था, इसलिए किया था, अच्छी दावत इसलिए की थी कि गांव वाले कहे वाह वाह क्या इसने दावत करवाई, तो गांव वालों से अजर ले लो अपना, इसलिए किया था, इसलिए बहुत अच्छा खाना खिलाया था ताकि लड़की वाले यूं कहे कि इन्होंने तो जो है वो रिकॉर्ड तोड़ दिए, तो जाओ लड़की वालों से बदला ले। तो जिसके लिए जो काम किया था अल्लाह फरमा देंगे कि मेरे लिए तो नहीं किया था तो मैं क्यों बदला दूं, जिसके लिए किया था उससे, और वहां कौन एक नेकी भी देने के लिए लोग, एक नेकी के लिए लोग तरसेंगे। तो यानी एक आदमी ये काम नहीं कर रहा है, अमाल ही नहीं कर रहा है, और दूसरा वो है जो अमाल कर रहा है लेकिन उसकी झोली में कुछ नहीं आ रहा, ये ज्यादा नुकसान है कि मेहनत करके भी उसको कुछ नहीं मिल रहा। इसीलिए एक हदीस में तो यूं आता है कि रिया
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे तुम पर शिर्क का डर नहीं है, लेकिन मैं शिर्के खफी, छुपे हुए शिर्क का डर और खौफ महसूस करता हूँ। साहबा ने पूछा कि छुपा हुआ शिर्क क्या है? हुजूर ने फरमाया रिया, दिखलावे के लिए कोई काम करना। अच्छा, हकीमुल उम्मत हजरत थानवी का एक मलफूज सुनाता हूँ। हजरत फरमाते कि जैसे किसी काम को दिखावे के लिए करना रिया है, वैसे किसी काम को दिखावे के लिए छोड़ना भी रिया है। यानी आदमी नमाज नहीं पढ़ता इस डर से कि लोग क्या कहेंगे कि उशारी कर रहा है, आदमी किसी की मदद नहीं करता, गांव में आगे नहीं आता, समाज में ये लोग कहेंगे कि लीडर ही कर रहा है, तो लोगों के कहने की वजह से छोड़ा, तो ये भी रियाकारी हो गई। तो वो ये है, अब ये कि ये अंदेशे और वसवसे तो शैतान की तरफ से डाले जाते रहते हैं। आदमी इबादत में, आमाल में, अच्छे कामों में लगा रहे और अल्लाह से इखलास की दुआ मांगता रहे, क्योंकि उलमा फरमाते इखलास बहुत बाद में आता है। तो पहले तो आदमी इबादत करता है, रियाकारी करता है, दिखावा करता है, धीरे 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 अल्लाह ताला उसे, तो इस सिलसिले में हमेशा फिक्र में रहे। हजरत जी मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि नमाज में भी वो ये सोचता रहे कि मैं अल्लाह के लिए पढ़ रहा हूँ, अल्लाह मुझे देख रहा है। नमाज में कम अज कम हर रुकन में 3 मरतबा ये सोचिए कि अल्लाह मुझे देख रहा है और मैं अल्लाह के लिए पढ़ रहा हूँ, तो उसको नमाज में लुत्फ आएगा, खुशु खुजु आएगा और उसकी नमाज में इखलास आएगा। वयमनाउन अलमाउन आखिरी आयत है, और वो लोग जो माउन से रोकते थे। माउन का क्या मतलब? माउन का मतलब मुफस्सिरीन ने हजरत अली रजी अल्लाह अनु और अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह अनु की रिवायत है कि माउन का मतलब है जकात नहीं देते थे, जकात से रोकते थे, जकात नहीं देते थे। तो और दूसरी रिवायत हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास की है, जिसका मतलब है माउन का तर्जमा होता है वैसे भी थोड़ी चीज से, वैसे भी जकात कितनी होती है, जिसका माल ज्यादा हो 2.5% जकात होती है, तो वो ज्यादा नहीं है, वो थोड़ी है। और माउन का मतलब अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास से फरमाते हैं मामूली चीज, मामूली चीज, जैसे किसी का चार्जर मांगा तो इतना बकील है कि चार्जर भी नहीं देगा, वो इस्तेमाल के लिए मांगा, घर में दावत के लिए कुछ मेहमान आए हुए हैं, बड़ा तपेला नहीं है, तो अड़ोस पड़ोस में जाकर तपेला मांगा, वो पड़ोसी नहीं दे, तो वो मुनाफिकीन ऐसा करते थे कि मामूली मामूली लाइटर मांगा, माचिस मांगी, कभी जो है वो जूते टूटे हुए का मैं नमाज पढ़कर या मैं मार्केट में जाकर यूं आ गया, तो या कभी गाड़ी की जरूरत पड़ गई, बाइक की जरूरत पड़ गई, मांगा नहीं दे रहा है, तो इस तरह छोटी मोटी चीजें भी देने से इनकार करते हैं, ये सब मुनाफिकीन की आदतें थी। एक बात ये भी समझ लेनी चाहिए कि जैसे अभी कल मैंने किसी से मांग लिया, अब किसी दोस्त से चाबी मांग ली, उसने नहीं दी तो कोई जहन्नम ही नहीं हो गया, फतवा नहीं लगा देना, ये उस वक्त है जबकि ईमान के बगैर ऐसा करे। यानी मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जो मामूली चीज भी नहीं देते हैं, यानी जकात तो देते ही नहीं, तो जकात के न देने की वजह से वो जहन्नम में जाएगा, मामूली चीज के न देने से नहीं, वो इख्तियार है, आदमी देना चाहे तो दे सकता है, नहीं देना चाहे, लेकिन उर्फ में मुआशरे में बात चीजें इतनी मामूली होती है कि हर कोई दे देता है, तो ये मुनाफिकीन इतने बखील थे, जकात तो बहुत दूर की बात है और बहुत उनके उनसे हो ही नहीं सकता था जकात का, लेकिन ये मामूली मामूली चीजें भी नहीं देते थे। तो ये इन आयतों से और इस सूरत से मालूम हुआ कि अल्लाह ने जो आदतें मुशरिकीन ने मक्का की और मुनाफिकीन ने मदीना की बयान फरमाई है, ईमान वाला भाई उससे बचने की भरपूर कोशिश करे, अल्लाह ताला हम सब को इसकी तौफीक अता फरमावे। अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का एक मलफूज रह गया, आप फरमाया करते थे गरीबों को खाना खिलाने के सिलसिले में कि अगर मुझे सारी दुनिया की दौलत मिल जाती तो मैं गरीबों को खिलाने में खर्च कर देता। अल्लाह ताला हम सब को खाने पीने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما اللہ ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما اللہ اپنی رضامندی والی زندگی نصیب فرما نافرمانی والی زندگی سے ہماری حفاظت فرما اللہ گناہوں کی نفرت ہمارے دلوں میں ڈال دے اللہ نیکی کی محبت ڈال دے اللہ نماز کا قائم کرنے والا بنا
अल्लाह हमें और हमारी औलाद में औलाद को नमाज का कायम करने वाला बना। अल्लाह हमें और हमारे घराने को नमाज के नूर से मुनव्वर फरमा। अल्लाह नमाज का इश्क हमें अता फरमा। अल्लाह मुनाफिकों की तरह नमाज पढ़ने से हिफाजत फरमा। अल्लाह नमाज को उसके पूरे आदाब की रियायत के साथ अदा करने वाला और कायम करने वाला बना। अल्लाह इस सूरत में मुशरिकीन को और मुनाफिकीन की जो आदतें बयान फरमाई गई, अल्लाह उन सब से हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह हमारी इस मजलिस को बेइंतहा कबूल फरमा। आखिरत में हमारे लिए जरिया नजात बना। ए अल्लाह इसे हमारे खिलाफ हुज्जत न बना, हमारे हक में हुज्जत बना, हमारी मगफिरत और नजात का जरिया बना। यहाँ यहाँ बैठने वाले तेरे तमाम बंदों की जायज़ और नेक मुरादें पूरी फरमा। ए अल्लाह यहाँ बैठने वाले तेरे तमाम बंदों की जायज़ और नेक मुरादें पूरी फरमा। हमारे आखिरत के जुमला उमूर को आसान फरमा। क़यामत के दिन के जुमला उमूर को अल्लाह आसान फरमा। जो बंदे अल्लाह बीमार है उनको शिफाए कामिल आजिल मुस्तमिर अता फरमा। जो मकरूज है उनके कर्जों की अदायगी की गैर से शक्लें और सूरतें पैदा फरमा। जो जिस हाल में परेशान है ऐ अल्लाह उसको उस परेशानी से निजात अता फरमा। अल्लाह इस मुल्क में अमन व अमान की हवाएं चला दे। अल्लाह इस मुल्क में हिदायत की हवाएं चला दे। जो लोग इस मुल्क के अमन व अमान को बिगाड़ना चाहते हैं अल्लाह इनकी साजिशों को नाकाम फरमा। उन्हें हर मोड़ पर अल्लाह नाकाम फरमा। ऐ अल्लाह मुल्क में हिदायत की हवाएं चला दे। अल्लाह यहाँ रहने वाले तमाम कौमों के लोगों को आपस में मिलजुल कर रहने की अल्लाह तौफीक और सआदत अता फरमा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैर की लाइन से जितनी दुआएं मांगी और बतलाई हमें और पूरी उम्मत को अता फरमा। जिन शुरू से पना चाहिए उनसे हमारी और पूरी उम्मत की हिफाजत फरमा। महज अपने फजल और करम से और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफैल हमारी दुआओं को कबूल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नक अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिही व असहाबिही अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।